जब इंजन स्टार्ट होता है तब कैसी आवाज आती है, स्पीड पकड़ता है तब कैसी आवाज, 100 दिन और नया इंजन स्टार्ट हो रहा किस अंदाज में। चाय पानी वगैरह चीज, बच्चों ने बिस्कुट गरम समोसे, चाय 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 बेचते उसके पेट में दर्द होने लगा। चाय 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 चाय, अरे अरे चाहिए रे दैया रे, बहुत बहुत शुक्रिया।